क्या तुमने कभी सोचा खर्राटे रात में ही क्यों आते हैं और दिन में कहाँ चले जाते हैं? मुझे तो लगता है दिन में भैंस चराने या बकरियां चराने चले जाते होंगे, लेकिन मैं मजाक कर रहा था यार। खर्राटे दिन में इसलिए नहीं आते हैं कि दिन में शरीर पूरा काम कर रहा होता है, हमारी मांसपेशियां, हमारे हाथ पैर सब काम करते हैं, इसलिए दिन में खर्राटे नहीं आते हैं। जब हम रात में सोने के लिए जाते हैं तो हमारा शरीर आधा काम करना बंद कर देता है और हमारे गर्दन की जो नसें होती हैं गला के अंदर की, तो सिकुड़ जाती हैं और जिससे हम ऑक्सीजन नाक से लेते हैं तो नसों में टकराने लगती है, जिससे कि खर्राटे लेने की आवाज़ आने लगती है ऐसे। तो इसलिए आपका वही दोस्त अगर खर्राटे लेता हो तो उसको समझा देना कि दिन में सो ले, रात में जग ले।